ऐसे बर्ड्स जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। नंबर 1, होडेड पिटोई। यह दुनिया का एकमात्र ऐसा बर्ड है जिसके पूरी बॉडी में जहर होता है। इसके पूरे पंख में बेट्राकोटॉक्सिन नाम का एक जहर होता है। अगर इसने आपको काट लिया या टच भी हो गया तो आपकी डेथ हो सकती है। नंबर 2, स्क्रीन पर जिस बर्ड को आप देख रहे हैं इसका नाम चातक। ये एकमात्र ऐसा बर्ड है जो सिर्फ बारिश के पानी के अलावा और कोई सा भी पानी नहीं पीता, चाहे इसकी डेथ भी क्यों न हो जाए।